अभी मैं आया हुए हायर की वॉशिंग मशीन की कंप्लेन में। तो अभी जितने भी वॉशिंग मशीन यूज़र है उनसे मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अगर आपके घर में भी वॉशिंग मशीन है और आप यूज़ कर रहे हैं तो जितना हो सके उतना मशीन की कैपेसिटी है उतना ही आप अंदर कपड़ा डालें। क्योंकि ये अभी आप देख सकते हैं ये जो मशीन है इसको नया लिया हुआ 1 साल भी नहीं हुआ है और इसका जो ड्रम है वो आवाज़ कर रहा है और मशीन वाइब्रेट हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है कि इसका जो ड्रम के अंदर स्पाइडर आता है वो टूट चुका है और उसके टूटने का कारण यही है कि कस्टमर पहले से ही इसमें ओवरलोडेड कपड़े डाल रहा था। 2 राउंड के कपड़े एक ही राउंड में डाल के जो मशीन की कैपेसिटी है उससे ज़्यादा कपड़े डालने की वजह से इसका स्पाइडर टूट चुका है। तो अभी ये वारंटी में तो हो जाएगा लेकिन इससे इसके जो मशीन में और पार्ट्स है वो भी ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।